जॉन अब्राहम आपको अपनी नई फिल्मों में एक्शन अवतार में नजर आने वाले हैं। उनकी अटैक और पठान जैसी ज़बरदस्त फिल्में लाइनअप में थी ही कि अब एक और धांसू फिल्म उनके हाथ लगी है। इस फिल्म का नाम तेहरान है। यह एक एक्शन और थ्रिलर फिल्म है जिसमें एक्टर लीड रोल में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म के लिए पहली बार प्रोड्यूसर दिनेश विजन और जॉन अब्राहम ने हाथ मिलाया है। फिल्म को अरुण गोपाल डायरेक्ट करेंगे। यह फिल्म 26 जनवरी 2023 को रिलीज़ होगी। देखना होगा कि यह फिल्म कितनी जगह लोगों के दिलों में बना पाती है। तब तक इसी तरह की खबरों से जुड़े रहना चाहते हैं तो तुरंत सब्सक्राइब करें हमारे चैनल क्रैक न्यूज़।